अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये सीज़र लिफ्ट है जीनी की। इसके हमने डीज़ल प्लंजर खोले थे, प्लंजर इसके ख़राब थे, तो ये आप देख सकते हैं। अब हम इसके प्लंजर लगाने वाले हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, ये नए प्लंजर हैं, बिल्कुल ज़ीरो। ठीक है, ये नए प्लंजर हैं, ये लगाने वाले हैं हम। ये लगा के, ये इसके निशान है, ये दोनों बराबर में होने चाहिए, ये आगे पीछे नहीं होना चाहिए। फाइनली दोस्तों, आप इसे जहाँ भी खोलें वहीं फ़िट करें। चाहे ऑन पे खोलते हैं तो ऑन पे फ़िट करें, अगर ऑफ़ पे खोलते हैं तो ऑफ़ पे फ़िट करें ना। आप ऐसे आगे पीछे घुमा के लगाएंगे तो ये जो है स्टार्ट नहीं होगा। इसका तरीक़ाकार यही है बिठाने का। ये जैन है इसका, हम इस पर थोड़ी सी सिलिकॉन लगा लेते हैं ताकि तेल वगैरह लीक ना हो के दोबारा हमें ना खोलना पड़े। नए प्लंजर हैं तो दोबारा खोलने की तो ज़रूरत ही नहीं है इसे, लेकिन आपने अच्छी तरीके से इसे फ़िट कर लेना है। ऐसे आपने सिलिकॉन लगा लेनी है और फिंगर से आपने पूरे जैन पे ऐसे आपने सिलिकॉन जैन घुमा घुमा के लगा लेना है फिंगर के साथ। ओके, ये सिलिकॉन लग चुकी है, ये आप देख सकते हैं। ऐसे जज़ब कर लेते हैं इसे पूरे जैन पे, गोलाई में लगा दिया। अब जैन को कल्टी करके दूसरी साइड पे लगा लेते हैं। ऐसे लगानी है आपने सिलिकॉन अच्छी तरीके से ताकि तेल वगैरह लीक ना हो। ऐसे थोड़ी थोड़ी लगाते हैं, ज़्यादा नहीं लगाते। ये देखें, अब हम इसे बिठाने वाले हैं। तो जो इसका अंदर वाला ये रूला है ना गाइस, इससे बिल्कुल नीचे होना चाहिए। तो जो इसका लॉक है वो स्टॉपर पत्री के अंदर आएगा। स्टॉपर पत्री के अंदर आपने इसका लॉक बिठाना है। ठीक है, हम बिठाने वाले हैं, इसमें आपको दिखाते हैं। ये तीनों लगा लिए हैं, फिट हो गए माशाल्लाह। डीज़ल सही आ रहा है, पंप लगाया हमने माशाल्लाह, डीज़ल आ गया। अब इसके हम ये ऊपर वाला जो टी है ये लगा लेते हैं, पाइप वापसी वाला। ओके गाइस, डीज़ल आ रहा है, तो पाइप लगा के ये इसका शोलर नाइट है, ये हमने तार लगाई थी प्लंजर बिठाने के लिए। ऐसे ऑन करेंगे तो ये पीछे हो जाता है, तो जो अंदर वाला स्टॉपर पत्री है वो बिल्कुल फ्री हो जाती है। तो हम अब इसकी टी टाइट कर लेते हैं वापसी वाली। ये हमने टाइट कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। अब सलम मार के इसका डीज़ल चेक करेंगे, आ रहा है नहीं आ रहा, कैसा प्रेशर है इनका, ये हम सब चेक करने वाले हैं। ये आप देख सकते हैं, बिल्कुल हमने लगा लिया। लगाने के बाद हम इसे अब सलम मारने वाले हैं। ये देखें, आ गया डीज़ल माशाल्लाह। प्रेशर बिल्कुल इसका फिट है, नए प्लंजर हैं तो प्रेशर का तो कोई इशू ही नहीं है। तो जेनुइनली इसका जो प्रेशर है वो कंपनी वाले ठीक करके देते हैं जहाँ से ये बनते हैं। ये इसके इंजेक्टर हैं ताकि जो कचरा है वो बाहर आ जाए। इंजेक्टर अब हमने नए मंगवाए हैं, ये लगाएंगे इंशाल्लाह। इसे अरबी में बखाक बोलते हैं और इंग्लिश में इंजेक्टर बोलते हैं, उर्दू में इसे जो है नोज़ल बोलते हैं। ठीक है, ये वार्शल है इसकी। ये वार्शल मुझे ब्रेक लग रही है, तो इस पे आपने वार्शल चेंज कर लें, दूसरी वार्शल लगा लेते हैं। ठीक है, तो आपने इस पे सिलिकॉन वगैरह कुछ नहीं लगाना, आपने इस ऐसे प्यार से बिठा लेना है। ग्रीस थोड़ी सी लगा लें ताकि वार्शल जो है वो नीचे ना गिर जाए। ये हमने बिठा लिया है। ये दूसरे नंबर का भी बिठा लिया है। माशाल्लाह तीसरे नंबर पर लगाने वाले हैं, ये तीसरा है। ये आप देख सकते हैं, हमने थोड़ी इस पर ग्रीस लगाई है कि वार्शल नीचे ना गिरे। ये अब्दुल अजीज़ है जी, ये इसकी कंट्री है यमन। ये यमन से है, ये तालीम ले रहा है हमसे ताकि ये आगे कहीं काम कर सके। तो ये अब टाइट करने वाला है, ये आप देख सकते हैं, ये टाइट कर रहा है। अच्छे से टाइट करते हैं इसे। ये टाइट हो गया है, अब ये स्टार्ट हो गया है, स्टार्ट हो गया। दोस्तों, आसान सा काम है, सफाई कर लेते हैं ताकि डीजल हमेशा करेंगे ऐसे बिल्कुल धीरे धीरे रेस दे के चेक करते हैं।
स्टार्टिंग आप देख सकते हैं। काम भी आप कर सकते हैं। ये इनकी लाइन नंबर है, देख सकते हैं। बैक के ऊपर उठा लेते हैं, इनको लोड करके कर सकते हैं। बास्केट ऊपर जा रही है, ठीक है, बास्केट ऊपर जा रही है। लोड में आ रहा है, ये तरीके से होता है। ये बहुत हीट है, इसका ऑयल वगैरह फिल्टर वगैरह टाइम टू टाइम होता रहा है। बहुत हीट तो इसका मैकेनिक ये अब हम आगे पीछे करके चेक करते हैं। देख सकते हैं पहले बिल्कुल ठीक बंद करके फिर स्टार्ट करते हैं। ठीक है, बंद करके स्टार्ट कर रहे हैं, ये स्टार्ट हो गया। देख सकते हैं ये स्टार्टिंग यूज की सकता है, कोई इशू नहीं है। अभी हमने इसे खोल लिया, ये आप अंदर का ये कंट्रोल यूनिट है इसका, ये रजिस्टर है। ठीक है, अब हम इधर से बास्केट ऊपर उठाते हैं, नीचे से ये ऊपर जाने की चीज़ है और ऊपर उठा लेते हैं। अभी बहुत कम है, ये 18 मीटर तक ऊपर जाती है, 18 मीटर तक ये ऊपर देख सकते हैं। हम नीचे चलते हैं, इसे चेक कर लेते हैं। फाइनली ये हो गया। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।